अस्सलामुअलैकुम। दुआना हकीम अब्दुर्रहमान साबरी में खुश आमदीद कहते हैं। आज की ये जो हमारी वीडियो होगी इसमें मैं आपको खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और ये जो मर्ज़ है बच्चों, बड़ों और औरतों में पाया जाता है। और आजकल मौसम चेंज होने की वजह से ये जो मर्ज़ है वो बड़ी तेज़ी के साथ फैलता है। और इंशाअल्लाह ताला इसका मैं आपको बहुत ही बेहतरीन और लाजवाब इलाज बताऊंगा। और 100% तौर पर उसे आप पहली दफ़ा यूज़ करेंगे, आपके बच्चों की नज़ला, ज़ुकाम, खांसी या रेशा या बगलम का आना, वो सारी की सारी प्रॉब्लम इंशाअल्लाह ताला एक दफ़ा इस्तेमाल करने से ठीक होगी। बहुत ही बेहतरीन और लाजवाब नुस्खा होगा और आप लोगों के लिए बड़ा फ़ायदेमंद होगा। इसमें आपने ज़्यादा चीज़ें नहीं लेनी, सिर्फ आपने एक चीज़ लेनी है जो ये होती है मलट्ठी। ये आपको नज़र आ रहा है, ये मलट्ठी लेनी है आपने। 1 तोला ले लें, 2 तोला ले लें, 5 तोला ले लें, ये आपकी खुद की मर्ज़ी है। मलट्ठी लेनी है आपने, इसको आपने ग्राइंड कर लेना है, इसका आपने सफ़ूफ तैयार कर लेना है। सफ़ूफ तैयार करने के बाद इसको आपने 1 चम्मच शहद का लेना है, खालिस शहद लेके उसके अंदर आपने 2 से 3 अदद जो चुटकी हो इसकी आपने डाल के मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आप बच्चे जो हैं वो आपके 6 माह से जिनकी ऊपर एज है उन्हें आप दिन में 2 से 3 दफ़ा इस्तेमाल करवाएं। आधा चम्मच शहद का लेके 1 चुटकी उसके अंदर डालें आप, उसके आपने हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा सा आपने उसे चटाना है, यानी कि एकदम पूरा चम्मच आपने उसे नहीं पिलाना। इसको आप इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला पहली दफ़ा इस्तेमाल करने से ये आपके बच्चों की खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और रेशे का आना, जितनी भी प्रॉब्लम होगी वो सारी की सारी इंशाअल्लाह ताला पहले दफ़ा ही इस्तेमाल करने से आपको बेहद फ़ायदा मिलेगा। और आपको जो टोटके बताए जाते हैं छोटे छोटे मैं जो बताता हूँ वो बहुत ही बेहतरीन और लाजवाब होते हैं। इनका ज़रूर इस्तेमाल करें और इनसे फ़ायदे हासिल करें। और आज की भी वीडियो बहुत अहम और मुफीद वीडियो थी। और मज़ीद इस तरह की अच्छी और वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।